नोवा का है 1000 वाट। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुदीप। आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे चैनल sinhabrothers पे। और आज 28 नवंबर, मैं अभी छत पर हूं और एक नया ब्लॉग में आपका स्वागत करता हूं। तो अभी टाइम हो रहा है 10:30 सुबह का। तो मैंने ब्रेकफास्ट कर लिया। आज छोला भटूरा था और आज सोच रहे कि आलू का सब्ज़ी बनाऊंगा लंच के लिए, क्योंकि आज सब्ज़ी अच्छा नहीं है तो इसीलिए। तो पहले आलू को अच्छी तरह से धो लेते हैं पानी से। इधर आलू काट रहे हैं। अरे ये आलू थोड़ा बड़ा हुआ निकल गया। कोई बात नहीं, दूसरे ले लेंगे। तो गाइस इधर आलू बॉयल हो रहा है, ये देखो। इधर ऑनियन फ्राई हो रहा है, ये देखो। और इधर आलू भी पक गया। और इधर ऑयल और बटर एक साथ मिक्स करके इधर फ्राई हो रहा है, ये देखो। तो गाइस मैंने खाना खा लिया और आज खाने में राइस और चने की दाल था और मंचूरियन भी था, वो मैं नहीं खाते इसीलिए आलू का सब्ज़ी ले गए थे और एक अंडा। आज उसने एक हेयर ड्रायर ऑर्डर किया था, ये देखो। ये हेयर ड्रायर नोवा का है 1000 वाट। ये आपको लगभग 500 की 700 की रेंज में मिल जाएगा। ये है प्रोडक्ट, ठीक ठाक एकदम। चलो इसे चलाते हैं। तो इसे पहले ऑन करते हैं। ये सिंगल और ये डबल है। अरे हवा बहुत गर्म है, एकदम ठीक ठाक ही है, कम मान जाएगा। तो आप ये ले सकते हो यूज़ करने के लिए। चलो रख दो यार। और चलो मैं अभी थोड़ा सा सोऊंगा, उसके बाद मिलते हैं। तो गाइस अभी टाइम हो रहा है 9 और मैंने खाना खा लिया। आज डिनर में चिकन था। तो अभी मैं सो जाऊंगा कुछ देर बाद, 12 बजे के आसपास सो जाऊंगा। तो पहले दिन का ब्लॉग यहीं पे एंड कर देते हैं। चलो तो गाइस आज ब्लॉग का सेकंड डे है और अभी टाइम हो रहा है 4:30। तो पहले हम गैस बनाने के लिए जाएंगे, उसके बाद टिफ़िन करने के बाद सुबह टिफ़िन करेंगे और फिर चिकन ले आएंगे। तो चलो ऐसे गैस भरने का काम हो गया और अभी या तो सब गैस से आ रहा है, ये देखो। तो ये हमारा गैस बोला। तो इसके बाद चिकन लेके जाऊंगा। चलो गाइस फाइनली हॉस्टल में आ गया। ये हमारा चिकन थोड़ी ज़्यादा ही है। आज भी 180 है ना आदर्शा? 180। पहले से धो लेते हैं। चिकन को धो लिया, पहले ऑयल
ऑयल देते हैं। पाउडर पेस्ट इस तरह से मिक्स कर लेते हैं। जीरा पाउडर, मिर्ची पाउडर, और थोड़ा ऑयल डालते हैं। तो अब इसे आधा घंटा छोड़ देते हैं मैरिनेट के लिए। हरा मिर्ची करने का काम हो रहा है। उसके बाद प्याज है, ये देखो। ग्रेवी हो रहा है, ये देखो। तो गाइस मैंने खाना खा लिया और अभी टाइम हो रहा है रात की 9:30। तो ब्लॉग को यहीं पे एंड कर देते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।